नमस्कार। देश के हित के लिए जड़ी बूटी द्वारा इलाज खांसी के लिए सुने और समझ करके अमल करें, अत्यंत लाभ प्राप्त होगा। हरसिंहार का पत्ता लावें 2 मुट्ठी और तुलसी का पत्ता 1 मुट्ठी। इसमें आप मरीच दे देंगे, इसको खौलावेंगे और खौला करके जब वो काढ़ा बन जाए, आधा जल जाए पानी, 3 किलो पानी देंगे, 1.5 किलो रह जाए तो उसको 100 ग्राम सुबह 100 ग्राम शाम उसको पिएं और रोटी और दाल का सेवन करें। यह अत्यंत लाभ प्राप्त होगा। जय भारत, जय हिंद, नमस्कार।